चलिए आज ट्राई करते हैं फ्राई बन की रेसिपी। तो ये जो बन है ना, ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट, और बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने लिया है 1 किलो मैदा, उसमें डाला थोड़ा सा नमक, 2 अंडा, थोड़ा सा चीनी, और ये जो है वो शहद है थोड़ा सा, और खसखस है और दूध। इसको डाल के अच्छे से पूरा एक डो तैयार करना है। उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा मेल्टेड बटर, और इसको ऐसे पूरा रब करने के बाद अपने एक एक पीस के टुकड़ों में काट लेना है। इसके बाद इसे 1 घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देना, और आप जैसा शेप देना चाहे वैसा दे सकते हैं। मैंने ऐसा दिया है। उसके बाद इसे फ्राई कर लें, आप चाहे बेक भी कर सकते हैं, और इसको उलट पलट कर दीजिए। बहुत ही टेस्टी बनता है, ट्राई ज़रूर करिएगा।